नमस्कार बंधु मैंने मो मिठू मो यूट्यूब चैनल मिठू फार्मास तरफ आपको स्वागत जनाऊँ। बंधु मैंने आपणकर पिलार काश कमुने आखिर पानी बोची नाकुर पानी बोची ता सहित काशुची काशिलार कफ होची लालवर आसूची आपको भल करवा तापे मुझे आलोचना करी गोटे सिरप ना हूँ तार आस्कोरिल एलएस जूनियर छोट पिला भल काश सिरप ए विषय जाना वीडियो शेष पर्यटन देखते और जानतु आ विषय जब मो चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करूँ बेल आइकन प्रेस करूँ वीडियोटी शेष पर्यटन देखते आसन जाना से सिरप विषय सिरपटी हूँ आपंकर आस्कोरिल एलएस जूनियर आपंकर ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा प्रस्तुत करा 60 ml बोतल आसूँ 60 ml बोतल आपको एमआरपी पलि आसूँ 89 तीनोटी कंपोजिशन रोचे से गोटे हूँ आपंकर लिबोसल्बुटामल रोचे 0.5 mg ता सहित आम्प्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड से हूँ आपंकर रही 15 mg गुआफेन्सिन रोचे 50 mg फॉर 5 ml कंटेन जानिला विषय आसन जाना यूजेस बा बेनिफिट्स डॉक्टर को एडवाइस द्वारा व्यवहार करा जाए देखुं डॉक्टर आप पिलार कौन हो छाती कफ जमी जाऊँगी काशुची काश लगी रोचे कफ काश आसूँ काशले से लाल लाल आसूँ कफ आसूँ लाल आसूँ ए क्षेत्र में था ता सहित पिलार आखिरू पानी दौर नाकुर पानी दौर ए क्षेत्र में दि जाए बेस्ट दे था मुख्य हूँ आपंकर पिलार कफ काश दे था ता सहित जानिले यूजेस आउ साइड इफेक्ट जाना साइड इफेक्ट बेले बेले कौन हुए पिलार मुंड भारी लगे बांतिया बांतिया लगे पतला झाड़ा हो जाए निदुआ दुआ लगे ये समस्या आसे सेमती किसी असुविधा नहीं आस्ते आस्ते ठीक है जब ये बेस समस्या होती औषध तुरंत बंद कर डॉक्टर परामर्श करेंगे तापर जान डोजेस डॉक्टर पिला आपण पिलार वेट आउ एज अनुसार दे था तथापि वर्षक 5 वर्ष पिला 2 ml रु 5 ml पर्यंत दि जाए दिन को 3 थर से 5 वर्ष रु 10 वर्ष पिला 5 ml रु 10 ml भितर दि जाए दिन को 3 थर खाइबा पर खाइब खाइले पेट्रे खाइब डोजेस जानले पाइबे आप पाखे औषध दुकान सहज पाइपर भल जिनटे आशा कर बंधु मैंने वीडियो भल लगी जब वीडियो भल लगी वीडियो को लाइक करेंगे चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन प्रेस करेंगे सांग साथी मानक शेयर करेंगे रोची नमस्कार जय जगन्नाथ।